नमस्ते फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल ओडिशा में आप लोगों का फिर से स्वागत है। देखो तो फ्रेंड्स, ये पेडेस्टाल फैन आम पाक रिपेयर होगा ना गैस तो कस्टमर कहवा कथा एक्चुअली ये बहुत जोर के साउंड कर रहा है। तो क्यों साउंड कर रहा है अभी हम देखते हैं। ठीक है, तो अभी आप लोगों के सामने पहले सीरीज़ में लगाएंगे इसको। कोई भी फ़ैन आने से पहले सीरीज़ में चेक करना चाहिए। ये हमने सीरीज़ में चेक कर रहे हैं तो चल नहीं रहा है, करंट जा रहा है। देखिए बल्ब ग्लो कर रहा है, ज़्यादा भी ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब बढ़िया है, वायरिंग बिल्कुल बढ़िया है। अभी तो डायरेक्ट में चलाने से भी चल नहीं रहा है, लेकिन गूं गूं आवाज़ कर रहा है। अच्छा ठीक है, देखते हैं इसे थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर घुमा देते हैं। ये देखिए कितना आवाज़ करने लगा। देखिए फैन घूमने लगा लेकिन कितना आवाज़ कर रहा है, सुन पा रहे होंगे। ये देखिए कितना साउंड कर रहा है। अभी इसे बंद कर रहा हूँ। देखो तो फ्रेंड्स, मैं बंद कर देली पुणी आउ थे सप्लाई देवी आपको। देखिए ये जाम हो गला, गूँ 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 की आवाज़ करुच्ची, किंतु टिके बुलाई देले स्क्रू ड्राइवर टिके बुलाई दूसरी। देखो बता चलिए लगे यही चल, ये चलने लगा। देखिए लेकिन कितना साउंड कर रहा है, फिर बंद भी हो रहा है। ये देखिए थोड़ा स्लो भी है और साउंड भी बहुत ज़ोर पे कर रहा है। ये देखिए फिर जोर चलने लगा। तो एमती कहीं हुए तो आम केमी रिपेयर करवा बर्तमान मुझे आपण मानक देखी। ठीक अच्छे, तो प्रथमे कौन करवा ना, यार पछकड़ ये जो ये लगी ये जो बेरिंग सीट पाखे जो कभरटा लगी आपको खोलदबा। 3टा नट अच्छी, प्रथम आपको खोलदबा। खोलिक प्रथम बेरिंगटा पाखे देखिए कौन है न केमी रिपेयर करहब। पूरा फैन खोलिया दरकार नहीं, पूरा फैनटा को खोलिया दरकार नहीं, कारण आमे जे नुआ मिस्त्री से बुझीपारे पूरा फैनटा को खोली पकेओ। आमे जेहेतु काम करी आमर एक्सपीरियंस ही तो हम लोगों को पता चल जाता है। ठीक है, ये देखिए बेरिंग बाहर आ गया है। ये देखिए बेरिंग सीट से बिल्कुल बाहर आ गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसे फैन का बॉडी बिल्कुल खोलने का ज़रूरत नहीं, कुछ ब्लेड फैन का ब्लेड भी खोलने का ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही रिपेयर हो जाएगा। तो कैसे रिपेयर होएगा मैं दिखाता हूँ कैसे रिपेयर हो सकता है। इस ब्लेड की मदद से, एक ब्लेड के मदद से ये रिपेयर हो सकता है। ठीक है, तो हम कैसे करेंगे ये देखिए। पहले इसे हम थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। देखिए ग्रीस बिल्कुल काला हो गया है। जब कस्टमर ला के दिया है तो हमारा फ़र्ज़ बनता है इसे थोड़ा साफ़ सुथरा कर लेना चाहिए। तो इसे पहले हम साफ़ कर लेते हैं, फिर साफ़ करके ब्लेड की मदद से किस तरीके से रिपेयर हो सकता है, केमिति रिपेयर हो मुझे आपण को देखेबी। ठीक अच्छे फ्रेंड्स, तो आपको ग्रीसटा को बिल्कुल सफा कर नौची। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखूँ ये ब्लेडटा को बर्तमान मु भांगिक छोट छोट कर नहीं। तो प्रथम आम जाना यहाँ कौन पर साउंडटा कर साउंड कर कारण मेन कारणटा है ये जो बेरिंग सीट्टे अच्छी से सीट्टार कौन है बेरिंगटा लूज बसुची, जहाँफल से फैनटा बोध हुए केमती पड़ी पुड़ा जाइए, फल से बाहरी आसी पछकू ठेली होगी बाहरी आसी। ठीक अच्छे, तामाने बेरिंगटा लूज बसुची, लूज बसिया कारण हेतु यहाँ बाहरी आसु। तो आम एत ये स्क्रू खोलू 6-7टा स्क्रू खोलू, ब्लेड ये फैन ब्लेडटा खोलू, एत झमेला न करी आम कौन करवा। तो खोल सारा पुणी आपको खोलो पंच कर, बहुत झमेला, रोटर काढ़, रोटर न काढ़ला पर्यंत हेनी, एत रंग करते बहुत झमेला अच्छी। तो एत न करी रोटर काढ़ा पड़ो, बेरिंग काढ़ा पड़ो, एमती नक आम कौन कर ब्लेडटा को नवा, ब्लेडटा को नहीं या देहरे एमती भिड़े दबा। ठीक अच्छे, देकर कौन करवा बेरिंगटा को धीरे धीरे कर आम पिटी नवा। देखो ब्लेडटा को आम सांगे पिटिवा, जति बाट जीव जीव ब्लेड ना भांगी गले भी किसी असुविधा नहीं, खाली टिके धरी नेले भी। ठीक अच्छे फ्रेंड्स, देखिपारे ब्लेडटा अधा भंगा हो बाहरी आसी। देखो थिला बड़ ये आसी छोट, देखिपारे तो जी गले टिके गले भी से जस्ट तो टिके टाइट है ये देखो ये बिल्कुल बसीगला। एबे आम कौन करवा टिके
देखिए कौन हो टाइट हो हमको एडजस्ट करिया पड़ो। बस एबे आम चल कि देखा देखो किसी साउंड नहीं, किसी साउंड नहीं, आराम से चलना। देखी पाइले पुणी मु स्विचटा बंद करुँच पुणी चलेबी। किसी साउंड नहीं, आराम से चली। तो फ्रेंड्स देखंतु बिल्कुल आउ थे मुझे सामने चल देखा देखंतु किसी असुविधा नहीं, आराम से चलो। किसी साउंड नहीं, घड़ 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 जो साउंड होता से साउंड आउ नहीं, जमी हॉलर मशीन चलूला उस टाइप का साउंड हो रहा था। अभी बिल्कुल कोई साउंड नहीं, आराम से चल रहा है। फिर स्विच ऑफ किया, फिर ऑन करूँगा, ये देखिए कोई दिक्कत नहीं, आराम से चल रहा है। ठीक है, कोई साउंड नहीं, बढ़िया से चल रहा है बिल्कुल। देखिए अभी मैं इसको क्या करूँगा, आपके सामने उस तरफ से मैं ब्लेड पकड़ के इधर से देखिए मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ से हाथ घुस रहा है मेरा, यहाँ से मेरा हाथ घुस सकता है। ये देखिए यहाँ पे बेरिंग के पास दिखाओ, ये देखिए मैं इधर से पकड़ के जोर जोर का अगर हिला भी रहा हूँ इधर से शेफ्ट को, ठीक है, शेफ्ट को अगर हिला रहा हूँ तो देखिए बेरिंग बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है, अपनी जगह बिल्कुल फिक्स बैठा है। देखिए बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। अगर वहाँ पे लूज होता, अगर हमने वो ब्लेड जो पैकिंग दिया, अगर वो ब्लेड पैकिंग आम न दे था, ठीक अच्छे, जब हम ब्लेडटा पैकिंग आम न दे था ताहले बिल्कुल हली था। ये देखो बिल्कुल हलू नहीं, किसी ना ठेलिले भी एपटू ताकत देके ठेलुची भी किसी हो नहीं, ताने सी बिल्कुल फिक्स ही टाइट होगी बस। ठीक अच्छे, तो आउ थे आम फाइनाली चल देखा। तो गोटे ब्लेड साहाय्य आम केमती रिपेयर कले आप रिपेयर करें आप देखिपे। ये देखो, ये देखो, ठीक अच्छे, बिल्कुल आराम से चलुच। फैन किसी साउंड नहीं, देखो फैन ब्लेड बुलूच बिल्कुल किसी टेंशन नहीं। पुणी बंद कर ली, सीरीज रे भी से चलू ना, बर्तमान सीरीज रे भी चलो। देखिए हल्का हल्का सीरीज रे भी चलो। ये देखो सीरीज रे जाम होता, बर्तमान सीरीज रे भी चलुच। बल्ब ग्लो करुच्ची, देखो सीरीज रे फैन चलती, बल्ब बिल्कुल ग्लो करुच्ची। ठीक अच्छे फ्रेंड्स, तो गोटे ब्लेड साहाय्य आम गोटे 5 मिनट रे काम आम एत खोली खुला कि घंटे आमको जाता, तो आम 5 मिनट रे कामटा को शेष करदेलु। कस्टमर भी साटिस्फाइड है, आमर भी टाइम बचिला। ठीक अच्छे फ्रेंड्स, जदि आपण मैंने या द्वारा किसी शिखिपारे मुझे संपूर्ण बुझे आपको कहली, जदि आप किसी शिखिपारे तो मो चैनल इलेक्ट्रिकल ओडिशा को सब्सक्राइब करने और जदि वीडियो पसंद लगे ताले लाइक और शेयर करेंगे। थैंक यू।